बबलू अपने मोबाइल फोन की चमक में खोया हुआ है, जो उसके आसपास की दुनिया से बेखबर है। उसकी दादी दरवाजे में दिखाई देती है। उसके चेहरे पर चिंता और जिज्ञासा का मिश्रण है, क्योंकि वह पूछती है, बबलू, तुम दिन भर क्या करते रहते हो? बबलू अभी भी अपने फोन पर ध्यान केंद्रित करते हुए जवाब देता है, मैं सब कुछ गूगल से सीखता हूं। उसकी दादी उसकी उत्साह पर धीरे से मुस्कुराती हैं। कमरे की शांत शांति में बबलू और दादी धूप की कोमल चमक में नहाए हुए एक शांत क्षण साझा करते हैं। दादी की आवाज चंचल डींग के साथ सन्नाटे को तोड़ती है, तुम गूगल से सीखते हो और गूगल मुझसे सीखता है। बबलू ने जवाब दिया। उसकी आंखों में जिज्ञासा चमक रही थी। तुमसे कैसे? दादी जी बबलू के मोबाइल फोन को देखती हैं। उनके चेहरे पर जिज्ञासा और भ्रम का मिश्रण है। दादी ने सीधे सवाल के साथ जानकारी मांगी। मुझे प्याज का भाव बताओ। बबलू मजाक में जवाब देता है, दादी इसे खुद ही गूगल कर लो। दादी मांग करती हैं, मुझे पासवर्ड बताओ।